it a ding, tuck it a ding ding, tuck it a ding, tuck it a ding, tuck a ding dum, tuck a ding dum, tuck a tuck it dum. हम तीनों के लिए एक ही केक। थैंक गॉड एक तो मिला। मैंने बनाया है स्पेशल पाइनएप्पल केक। मुझे पाइनएप्पल से एलर्जी है, सीरियसली। बचपन में जब भी मैं पाइनएप्पल केक खाती थी तो मुझे खुजली वाले रैशेस आ जाते थे। हेलो हेलो सर। खुजली बोलते हैं ये प्रकट। एज यू नो सात्विक का लिटिल मीनिंग होता है नाइस गाय, सो आई विल डू समथिंग नाइस। थैंक यू सर। थैंक यू। प्लीज प्लीज या प्लीज। मेरे ससुराल वाले कहते हैं कि आई शुड बी अ स्टैंड अप कॉमिक। देखना जो प्रेम होगा, लेकिन फैबिन बेबी और शर्मिला जोर जोर से हंसेंगे। प्रेजेंट सीजन नो डाउट। प्लीज प्लीज प्लीज। थैंक यू। वैसे एक बात बताओ, ये कॉप्स का फेवरेट डेजर्ट क्या होता है? एनीवन? नेम जॉब कमिंग। सर यू ओनली टेल ना सर। अच्छा, तो कॉप्स का फेवरेट डेजर्ट होता है कॉप केक्स। Cakes. This is a new low even for him. Let's cut this pineapple cake made by our own Sangi. In the spirit of proficient family, new employees को सबसे पहले केक मिलेगा। वसु? Let's cut this ananas cake. वसु, तूने मेरा केक खाया ना? बहुत बढ़िया है। थैंक यू सो मच। थैंक यू। मेरे लेग एम्प्यूटेशन के बाद बस अब बेकिंग ही है मेरी लाइफ में।